Yeah.

સંબોધ્યા હતા સંબોધનમાં સીએમે ભાવ ભાવેશ્વર ધામના સેવાકીય કાર્યોને બિરદાવ્યા હતા અને અંતરિયાળ આદિવાસી વિસ્તારમાં ધામ દ્વારા થયેલા સેવાકીય શિક્ષણ અને સનાતનના પ્રચારના કાર્યોની સરાહના કરી હતી ધામના મહામંડલેશ્વર વિદ્યાનંદ સરસ્વતી મહારાજે પણ સીએમને આવકારી આ સંસ્થા દ્વારા થતા સેવાકીય અને શૈક્ષણિક સહિત સનાતનની જાગૃતિ માટે થયેલા કાર્યોને સીએમ અને લોકોની સમક્ષ રાખ્યા હતા શ્રી ભાવ ભાવેશ્વર મહાદેવ કી જે બાવવાળ છે આપણા મંદિરમાં મંદિર આ વર્વાસી વિસ્તારમાં હજારો રૂપિયા માટે શ્રદ્ધા અને પ્રેરણા સ્ત્રોત બની છે વિશ્વ નેતા અને એસસી વડાપ્રધાન નરેન્દ્રભાઈ મોદીએ वसुદેવ કુટુમ કૌની ભાવના સાથે ભારતને વિશ્વગુરુ બનાવવાની દ્રઢ રાજનીતિ આજનો આ કાર્યક્રમ પણ રાષ્ટ્રને विश्व गुरु बनावाना बड़ा प्रधान का संकल्प ने साकार करतो आपको आ कार्यक्रम बड़ा धामों ना एक धाम करीब में जानता श्री सरगुरु धाम द्वारा भारत बने विश्व गुरु मंत्र साथे संकल्प सनातन 2025 का कार्यक्रम को आयोजित किया भगवान श्री भाव भावेश्वर ने प्राण प्रतिष्ठा और सद्गुरु धाम की सेवा यात्रा ना रजत जयंती के प्रसंग में प्रसंगेश ग्राम संस्था ने इस संस्था ने खूब अहती अभिनंदन पाठू आज कार्यक्रम में पूज्य संतों वक्ताओं द्वारा सनातन धर्म के भारत के विश्व गुरु बनाने की दिशा में चिंतन गवां सद्गुरु राम वापी की ताकीना अंतर्गत विस्तार में 6 दा 25 वर्ष की आदि जाति भाषाओं अध्यात्मी साथे सेवा ने संस्कार ने सुवास फैला भी रहना चाहिए सनातन धर्म हमेशा विश्व को दिशा दर्शन करियो छे सनातन धर्म ना भारती केवी रीते के भारत विश्व गुरु बन सके तेनो उत्तम उदाहरण आ सद्गुरु धाम छे आ विस्तार में पहला अनेक वैष्णव पूरीवाजो सामाजिक बदियो जोवा मळती देखिए भगवान भाव भावेश्वर महादेव के नाम से त्रयोदश ज्योतिर्लिंग स्वामी विद्यानंद सरस्वती जी महाराज ने गुजरात के वलसाड़ जिले के बरमाल क्षेत्र में स्थापित किया है और वह अपने आप में जो क्षेत्र एक जंगल होता था शमशान होता था आज एक तीर्थ बन चुका है जहाँ पर आप देखिए कितने बच्चों को निशुल्क शिक्षा दी जा रही है वेद शिक्षा दी जा रही है और भारत के सनातन संस्कृति के अंदर एक अहम योगदान दिया जा रहा है तो भगवान भाव भावेश्वर को पच्चीस वर्ष यहाँ पर पूरे हो गए तो रजत उत्सव जयंती उनकी मनाई जा रही है तो मात्र रजतोत्सव जयंती ना मनाते हुए गुरुदेव के संकल्प को संकल्प संकल्प सनातन के नाम से मनाया जा रहा है कि सनातन धर्म को हमेशा जीवित रखने के लिए उनकी शिक्षाओं को जीवित रखने के लिए क्या माध्यम है तो आज वे संतों का जीवन प्रेरणा है उसी को देखने के लिए हमने माननीय मुख्यमंत्री महोदय से निवेदन करा था कि आप इस रजोत्सव जयंती पर पधारें सदगुरु धाम की व्यवस्थाओं को देखें यहाँ के आदिवासियों के जीवन को देखें उन्होंने हमारा निमंत्रण स्वीकार किया वह यहाँ पर पधारे उन्हें आकर बहुत अच्छा लगा जैसा कि आपने उनके संबोधन में सुना कि आज सनातन धर्म को के के माध्यम से भारत को विश्व गुरु बनाने के अंदर सदगुरु धाम का आज कितना बड़ा योगदान है स्वामी विद्यानंद सरस्वती जी महाराज का कितना बड़ा योगदान है बिल्कुल उन्होंने त्रियोदश ज्योतिर्लिंग का दर्शन किया उन्होंने यहाँ पर अभिषेक भी किया लगाकर पंडितों ने वेद मंत्रों के साथ उनका अभिषेक कराया और फिर उसके बाद वो यज्ञशाला गए यज्ञशाला के उन्होंने दर्शन किए गुरु जी से उन्होंने वार्तालाप किया सभी संतों का यहां पर सम्मान किया संबोधन सुना और अपना भी संबोध, अपना भी संबोधन देते हुए उन्होंने सदैव सदगुरुधाम से जुड़े रहने के लिए कहा